हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रिव्यूज़ इन शॉर्ट। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे हमदर्द के जोशांदे का। ये जोशांदा जो है बहुत ही पॉपुलर और हर्बल काढ़ा है, जो कि सर्दी, खांसी, नज़ला, गले की खराश और हल्के बुखार में बहुत ही लाभदायक है। हमदर्द लेबोरेटरीज का प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, और जो कि लार्जेस्ट यूनानी GMP सर्टिफाइड कंपनी है। फ्रेंड्स, मैंने जब इस काढ़े को यूज़ किया तो ये काढ़ा मुझे बहुत ही फ़ायदा किया। तो मैंने इसमें जो जड़ी बूटी पड़ी हुई है उसका डिटेल में सर्च किया और देखा कि इसमें क्या क्या मतलब इंग्रेडिएंट्स हैं और क्या क्या उसके फ़ायदे हैं। तो वही मैं इस वीडियो में आपके संग शेयर करूंगी और इसको बनाने का मेथड अब आपको बताऊंगी और इसका क्या टेस्ट है, क्या प्राइस है, सभी मैं वीडियो में आपके संग शेयर करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, रिव्यू स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी जड़ी बूटी मिली हुई है। तो इसके पीछे पाउच पर भी लिखा हुआ है 7 जड़ी बूटियों का अनोखा मिश्रण है जो खांसी, नज़ला, गले की खराश में लाभदायक है। इसमें कौन कौन सी जड़ी बूटी हैं वो देख लेते हैं। पहला है इसमें आसालासुस, जिसे मुलेठी भी कहते हैं। दूसरा है इसमें बर्ग गब्जावान। तीसरा है इसमें तुखम खुब्बाजी और चौथा है इसे तुखम खटमी। पांचवा है सैपिस्तान, जिसे लसौड़ा भी कहते हैं। और छठा है इसमें उन्नाव, जिसे देसी बेर कहते हैं। और सातवां है इसमें गुले बनस्फा। तो ये 7 जड़ी बूटियाँ इसमें मिलाई गई हैं। इन जड़ी बूटियों के बहुत फ़ायदे हैं फ्रेंड्स, और इस काढ़े को लेने से सर्दी, खांसी, नज़ला, गले की खराश, हल्के बुखार, अस्थमा, कफ, ब्रोंकाइटिस, गले की सूजन, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन आदि में बहुत फ़ायदा करता है। तो देखा फ्रेंड्स आपने, मैंने डिटेल में इन सभी इंग्रेडिएंट्स की जानकारी ली और इसके बारे में मैंने पढ़ा, तो मैंने पाया कि ये जो है सभी जड़ी बूटी अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें बहुत ही लाभदायक है। इस जोशांदे को बनाने के लिए लगभग 360 ml लगभग 1.5 कप पानी ले लें और उसमें जोशांदे को डाल लें। 3-4 बार उबाल आने तक 1 कप पानी रह जाए जब तक आप उबालें, उसके बाद 1 कप में डाल लें और हल्का जो है गुनगुना ही पीना चाहिए। और रात को सोने से पहले अगर इसको लेंगे तो ज़्यादा फायदा करेगा। फ्रेंड्स, मैं इस पैकेट को खोल कर आपको दिखा देती हूँ कि इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो किस तरीके के दिखाई देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, खोल के देख लेते हैं इसको। मैं इसमें डालकर आपको दिखा देती हूँ। तो ये कुछ इस तरीके का जोशांदा है और इसको आपको मैं बना कर दिखाऊंगी कि ये किस तरीके का इसका टेस्ट आता है और इसका क्या कलर आता है। अगर इसका टेस्ट अच्छा ना लगे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें थोड़ी सी चीनी भी आप ऐड कर सकते हैं। पर मैंने फ्रेंड्स इसको जब बनाया और उसका टेस्ट चेक किया तो मुझे कोई चीनी मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। काफ़ी अच्छा टेस्ट था इसका, बहुत ज़्यादा बिटर नहीं था। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बनाकर तैयार कर दिया है। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे इसका कलर जो है ब्राउन आया है और इसका टेस्ट हल्का सा बिटर है पर स्वीट टेस्ट है। तो आपको अलग से इसमें शुगर मिलाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको इसी तरीके से ले सकते हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस तो यही है कि ये बहुत ही अच्छा जोशांदा है। अगर आप हर्बल प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं सर्दी, खांसी या माइल्ड फीवर में, तो ये बहुत ही अच्छा काढ़ा लगा मुझे। जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो सभी हर्बल है और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। तो आप इसको ऑनलाइन या ऑफलाइन परचेज कर सकते हैं। इसका पैकेट पर जो 33 ग्राम आता है और उसकी MRP 40 रुपीज़ है। इसकी ऑनलाइन लिंक मैंने शेयर कर दी है। हमदर्द का जो जोशांदा है उसके बारे में जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगले वीडियो में। टिल देन टेक केयर एंड बाय।